अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू डॉक्टर सामीज़ क्लिनिक। आज एक मेडिसिन और आज एक डिजीज़ बिल्कुल नहीं है, आज एक सिम्टम है। सिम्टम वो है जो आपने छोटे होते से सुनी होगी, क्रैकिंग साउंड ऑफ योर नी जॉइंट, पपिंग साउंड ऑफ योर नी जॉइंट। आप देखा होगा आपने कि आपके बड़े बूढ़े जब उठते हैं बैठते हैं तो उनके घुटनों के अंदर से एक अजीब सी क्रक क्रक की आवाज़ आती है। तो आज की वीडियो में हमने ये देखना है कि वो आवाज़ क्या है, क्यों है, कैसे है, क्या वो आने वाले किसी बहुत बड़े ख़तरे की इंडिकेशन है कि क्या कोई आम सी बात है। तो इसको कैसे, इसकी रीज़न्स क्या हैं, ये क्यों होता है और इसको हम होम्योपैथिक में कैसे मैनेज कर सकते हैं। चलें जी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आपको पता है ना कि अगर आप मेरे वीडियो पे नए हैं तो आपको क्या करना है, आपको इसको सब्सक्राइब करना है, लाइक करना है, शेयर करना है। और वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज का जो टॉपिक है क्रैकिंग साउंड ऑफ योर नी जॉइंट। नी जॉइंट में आपने देखा होगा कि बाज़ दफ़ा लोगों को बहुत ऐसे ऐसे करके कड़ाके निकालने की आदत होती है। ऐसे ऐसे कुछ लोग कहते थे ऐसे ना करा करो, ये मनूस होता है। कुछ लोग कहते हैं ऐसे करने से तुम्हारे जॉइंट सूख जाएंगे। कुछ लोग कहते थे कि इसके अंदर, कुछ लोग ऐसे कहते थे कि इसके अंदर कोई खुश्की आ गई है, कोई मसला हो गया है, जॉइंट खुश्क हो गए हैं, बॉडी में खुश्की आ गई है, जिसकी वजह से ये जो क्रैकिंग साउंड्स आती हैं। और देखते हैं कि ये इसकी रीज़न्स क्या होती हैं। एक्चुअल में होता है क्या है कि हमारी जो बॉडी है, हमारी बॉडी के जो जॉइंट्स हैं, ये जो जॉइंट्स हैं इसको मूवमेंट करने के लिए अल्लाह पाक ने इसके अंदर एक ऑयल डाला होता है जिसे स्नाइवल फ्लूइड बोलते हैं। ये जो स्नाइवल फ्लूइड है इसको आप कह लेंगे, जैसे अगर आप ड्राइवर हैं तो आपको पता है कि गाड़ी में एक इंजन ऑयल बहुत ज़रूरी है। अगर आप हाउस होल्ड फीमेल हैं तो आपको पता है कि जब कोई कपड़े सीते हैं तो किसी भी मशीन को तेल देना बहुत ज़रूरी है। इवन कि आपके घर के अंदर जो पानी की मोटर लगी होती है उसमें भी कोई मंथली तेल डलता है। वो जो ऑयल होता है वो लुब्रिकेशन के लिए होता है कि जो तमाम पुर्जे हैं वो एक दूसरे के साथ रगड़ रगड़ के ख़राब ना हो जाए। वो ऑयल जो होता है वो लुब्रिकेशन पैदा करता है और उस लुब्रिकेशन की वजह से जॉइंट्स जो हैं वो मूवमेंट करते हैं। अब होता क्या है कि अल्लाह पाक ने, सुभान अल्लाह, अल्लाह पाक ने हमारे जॉइंट्स के अंदर जितने भी जॉइंट्स हैं उनके अंदर ये लुब्रिकेशन ऑयल रखा हुआ है जिसे सैन्युअल फ्लूइड बोलते हैं। अब होता क्या है कि ये जो लुब्रिकेशन ऑयल है, सैन्युअल फ्लूइड है, इसके अंदर एयर बबल्स बन जाते हैं, हवा के बुखारात, ठीक है, एयर बैग्स हैं, एयर बबल्स बन जाते हैं। जिस वक्त हम मूवमेंट्स करते हैं और ये एयर बबल्स जब पटक करके फटते हैं ना तो आवाज़ आती है हमारी जॉइंट्स के अंदर से और हमें लगता है कि पता नहीं क्या हो गया, ये क्यों है, ये कैसे है। तो एयर बबल्स जब रप्चर होते हैं, जब फटते हैं उस ऑयल के अंदर, तो ये आवाज़ क्रैकिंग साउंड एंड पॉपिंग साउंड पैदा होती है। अब आपको ये क्लियर हो गया कि ये साउंड पैदा कैसे होती है। सेम इसी तरह बाज़ दफ़ा ऑयल में एयर बैग्स आ जाती हैं क्योंकि ये हमारे जोड़ मूवमेंट करते रहते हैं तो वो रप्चर भी हो जाते हैं। दिस इज़ द नॉर्मल थिंग। अब हम देखते हैं क्या ये ख़तरनाक है कि नहीं। जी, अगर तो ये विदाउट वॉइस है, अगर आपको आवाज़ जोड़ों में आ रही है, कड़ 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 कड़, नमाज करते हुए, उठते हुए, बैठते हुए साउंड बहुत कर रहे हैं आपके नीज, तो इट्स ओके, कोई बात नहीं, कोई परेशानी की बात नहीं। यू डिडंट नीड एनी ट्रीटमेंट एंड यू डिडंट नीड एनी मेडिसिन। रिलैक्स करें, चिल करें। लेकिन अगर आपके जो जॉइंट्स हैं और इसके अंदर अगर आपको पेन स्टार्ट हो जाती है, ये जो आपकी साउंड है क्रैकिंग साउंड विद पेन है, तो यू हैव टू थिंक अबाउट इट कि ये कुछ ख़तरे की इंडिकेशन भी हो सकती है। तो सबसे पहले हम रीज़न्स देख लेते हैं कि किन किन रीज़न्स की वजह से हो सकता है। फर्स्ट ऑफ ऑल, अगर आप स्पोर्ट पर्सन हैं, अगर आप एथलीट हैं, आप गेम्स करते हैं, आप खेलते हैं, आप भागते हैं, आप रनर हैं, आप क्रिकेटर हैं, आप वो बैडमिंटन खेलते हैं, यानी ऐसी कोई गेम खेलते हैं जिसमें आपकी टांगों का यूज़ बहुत ज़्यादा है, तो यूज़ ऑफ योर लेग्स मसल्स भी आपको ये क्रैकिंग साउंड्स पैदा होना शुरू हो जाती हैं। अगर नेक्स्ट इसकी रीज़न ये है कि अगर आपको कोई इंजरी हुई है और इंजरी की बाद से आपको क्रैकिंग साउंड आने लगी है, तो स्पेशली उस इंजरी की वजह से उस जो आपका साइनल फ्लूइड है उसमें बबल आ गया और आपको इसमें क्रैकिंग साउंड स्टार्ट हो गई, नो इशू। और अगर आपका कोई सर्जरी हुआ है और उसमें क्रैकिंग साउंड है तो तब भी कोई इशू नहीं है। लेकिन आपके सर्जरी के बाद आपकी क्रैकिंग साउंड और वो पेन कर रही है, तो यू कंसर्न विद योर डॉक्टर। ये इसको आपने बिल्कुल लाइट नहीं लेना है। इसका नेक्स्ट रीज़न क्या हो सकता है कि अगर आप ओबीस हैं,
ये नहीं कि आप ओवरवेट हैं और मासूम सी हड्डियों के ऊपर इतना वज़न डाला हुआ, तो बेचारी हड्डियाँ कब तक बर्दाश्त करेंगी ना, आखिर चीख चीख के कहेंगी मेरे ऊपर से वज़न हटाओ वज़न हटाओ। तो फिर ये क्रैकिंग साउंड्स, अगर क्रैकिंग साउंड्स जो हैं वो खाली आवाज़ आ रही है विदाउट पेन, तो ये बस यही कह रही हैं वज़न हटाओ। अगर विद पेन है तो ये कुछ और भी कह रही हैं कि आप बहुत ज़्यादा किसी प्रॉब्लम में गिरफ्तार हो सकते हो। क्रैकिंग साउंड उस सूरत हाल में भी होती हैं जब आपकी जो लिगामेंट्स एंड टेंडर्स हैं आपके मसल्स के अराउंड योर नी जॉइंट, वो टेंडर हो जाते हैं, स्टिफनेस उनके अंदर आ जाती है, तब भी ये होती है। यानी कि आपके ज़ाहिर जॉइंट है, जॉइंट के अंदर अल्लाह पाक ने लिगामेंट्स एंड टेंडर्स बनाए हुए हैं जो उसको होल्ड करते हैं, बाज़ दफ़ा वो स्टिफ हो जाते हैं, उसकी वजह से क्रैकिंग साउंड्स भी आती हैं। और बाज़ दफ़ा स्ट्रक्चर ऑफ योर बोन, ये जो हमारी नी कैप है ना, हमारी दोनों नी के ऊपर जो बोन्स के ऊपर ये जो कैप है, इसकी बाज़ दफ़ा कुछ लोगों का स्ट्रक्चर ही कुछ इस तरह का होता है कि उस स्ट्रक्चर की वजह से उनके मूवमेंट से वो गैप आता है, उस गैप की वजह से उस फ्लूइड में एयर बबल आती हैं और वो कड़क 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 आवाज़ आती है। लेकिन अगर ये आवाज़ पेन नहीं करती है तो आपको बिल्कुल भी परेशान नहीं होना है। अब आपकी सर्जरी हुई है आप, हाँ एक और रीज़न, अगर आपको आर्थराइटिस है और स्पेशली अगर आपको ऑस्टियोआर्थराइटिस है, तो ऑस्टियोआर्थराइटिस में आपको पता है कि आपकी हड्डियां अंदर से वीक हो जाती हैं, और जब वो अंदर से वीक हो जाती हैं तो वही तमाम प्रॉब्लम्स पैदा करती हैं, क्रैकिंग साउंड और उसके बाद पेन और उसके बाद नी के ऊपर स्वेलिंग और रेडनेस और ये वो सब। और अगर आपकी बॉडी में आपका कैल्शियम लेवल कम है, आपको विटामिन डी की कमी है, तो आपको पता है कि आपकी बॉडियों की हड्डी की ग्रोथ के लिए, आपकी बॉडी को स्ट्रॉन्ग करने के लिए आपको कैल्शियम की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, और आपकी कैल्शियम को आपकी बॉडी के अंदर अब्जॉर्व करता है आपका विटामिन डी। और अगर आपको कैल्शियम की कमी है तो देन भी ये जो प्रॉब्लम है ये पैदा हो सकती है, क्रैकिंग साउंड्स। तो अब ये हमने देख लिए कि इसके रीजंस क्या क्या थे। अब हम देखते हैं कि इसको क्योर कैसे किया जा सकता है। आई टोल्ड यू बिफोर कि अगर इसमें आपको पेन नहीं है तो यू डिडंट हैव नीड एनी ट्रीटमेंट, एनी काइंड ऑफ ट्रीटमेंट, आपको किसी किस्म के ट्रीटमेंट की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ चिल करने की ज़रूरत है। लेकिन इफ़ यू हैव फील पेन विद मूवमेंट तो यू नीड ट्रीटमेंट। सबसे पहले आपका ट्रीटमेंट यही है कि उसको कोई ऑयल अप्लाई कीजिए, जो भी ये मैंने आपको रीज़न्स बताए हैं ये रीज़न्स कम कीजिए। और उसमें क्या है कि अगर होम्योपैथिक इसमें कैसे ट्रीटमेंट करती है ये देख लेते हैं कि होम्योपैथिक इसमें क्या है। अगर तो विदाउट पेन है तो नो ट्रीटमेंट, और अगर विद पेन है, विद मूवमेंट पेन है तो यू कैन यूज़ आर्निका। आफ्टर इंजरी यू कैन यूज़ आर्निका। इफ़ यू फील पेन विद मूवमेंट यू कैन यूज़ ब्रायोनिया। इफ़ यू फील पेन एट द रेस्ट पोजिशन यू कैन यूज़ रेस्टॉक्स। इफ़ यू फील स्वेलिंग यू कैन यूज़ एपिस मेलिफिका। तो इसी तरह डिफरेंट किस्म की मेडिसिन है अकॉर्डिंग टू योर सिम्टम्स, आप होम्योपैथी को इसको मैनेज कर सकते हैं। अब देखते हैं कि रिस्क फैक्टर कहाँ पर पैदा होता है। क्रैकिंग साउंड्स अगर रिस्क फैक्टर तब पैदा करती हैं जब आप कोई एक तो ओवरवेट हो और आपका कोई वर्किंग नेचर ऑफ वर्क ऐसा है कि आपको सारा दिन ऊपर नीचे स्टेयर्स में आना पड़ता है, जाना पड़ता है, और वो भी आपको हैवी किस्म का वेट उठा के जाना पड़ता है, और उसकी वजह से आपका जो फंक्शन ऑफ नी है वो बहुत ज़्यादा हो जाता है। तो उस वजह से भी आपको रिस्क फैक्टर हो सकते हैं, आपको आर्थराइटिस हो सकता है, आपके जॉइंट्स का मसला हो सकता है, आपके जॉइंट्स में गैप आ सकता है, आपका वो फ्लूइड जो है साइनल फ्लूइड वो खुश्क हो सकता है। इसका एक ये रिस्क फैक्टर हो सकता है। उसके बाद इसका रिस्क फैक्टर अगर आप ओबीस हैं तो इसका ये भी रिस्क फैक्टर है कि आपको जॉइंट्स का प्रॉब्लम हो सकता है और आपको बहुत ज़्यादा तकलीफ़ का सामना करना पड़ सकता है। और ये इसका मैनेजमेंट था। आई होप सो कि ये छोटा सा वीडियो आपको बहुत अच्छा लगा होगा, ये बहुत इन्फॉर्मेटिव होगा आपके लिए, तो इसको जल्दी से शेयर कीजिए और मुझे दुआओं में बहुत याद रखिए। इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट बहुत जल्द एक नई डिजीज़ के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।